तो हाय गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट्स कैसे लगा सकते हैं। जो पिक्चर्स आती हैं उनके साउंड इफेक्ट्स, उनकी एनिमेशन सेट करके आप जो है उनकी साउंड इफेक्ट जो है वो लगा सकते हैं। तो गाइस, ये जो वीडियो होने जा रही है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रही है उन लोगों के लिए जो कि अपना साउंड इफेक्ट से जो है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं वीडियोज़ में। आप जैसा अभी आपको पता है कि वो एक वीडियो जो साउंड इफेक्ट के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और जो दूसरी वीडियो होती है वो साउंड इफेक्ट के साथ बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है। तो हम जो है वहाँ पर साउंड इफेक्ट का यूज़ करते हैं ताकि वो वीडियो इंटरेस्टिंग बने। तो सबसे पहले हम अपना काम शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जैसा Christian कि देख रहे हैं यहाँ पर लाइटनिंग आ रही है, मैं चाहता हूँ तो यहाँ पे कुछ क्लिक्स की आवाज़ है। मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ऑडियो का बटन है, मैं इस पर क्लिक कर दूँगा और यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक कर दूँगा और यहाँ पर सर्च करूँगा क्लिक्स। ये मैंने सर्च किया तो ये वाला आ गया पहला इफेक्ट। तो यहाँ पर मैं इसे उठा के यहाँ पे लगा दूंगा और इसकी जो वॉइस है वो मैं बढ़ा कर दूंगा मैं इसे 18 dB से इतना कर दूंगा। Cristiano तो ये मैंने कर दी और यहाँ पर हम Ronaldo आगे has an चलते हैं। हमारा unimaginable जो ये वाला इफेक्ट यहाँ पे आ रहा है तो मैं क्या करूँगा, मैंने जो पहले से किए हुए मैं इफेक्ट डाउनलोड आप अपने कर लीजिएगा। मुझे इतने ऑडियो वाले सेक्शन में इतने अच्छे नहीं मिलते तो मैंने किए हैं डाउनलोड। तो स्मॉल बेल ये वाली कर लेता हूँ, ट्रांजिशन एक्सप्लोजन ये वाला मैं कर लेता हूँ और इसके बाद जो है मैं ये वाला कर लेता हूँ। तो ये वाला कर लेता हूँ इसके बाद, बस इतने सही हैं। या फिर इसकी जगह मैं कर लेता हूँ ये वाला। तो ये वाले मैंने कर लिए हैं यहाँ पे साउंड इफेक्ट कुछ। ये वाला मैं यहाँ पे लगाऊंगा माउस क्लिक वाला और इसकी जो वॉइस है वो मैं बढ़ा दूंगा जैसे कि आप unimagined it तो ऐसे जो आपकी जो है वीडियो आ जाएगी। when he joined our तो यहाँ पर जो है मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ये वाली अगर आए तो इसकी जो वॉइस है वो मैं यहाँ पे इतनी कर देता हूँ। when he joined Al तो ये मैंने इतनी कर दी। Saudi Arabia's viewers तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो फिर जो वाला इफेक्ट लगे। सबसे पहले तो मैं इसकी ये लाइटनिंग ज़्यादा कर देता हूँ। इसके बाद जो है मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये वाला इफेक्ट लगे यहाँ पे। Ctrl+C Ctrl+V। तो यहाँ Saudi Arabia's और यहाँ पर मैं इसे इतना कर देता हूँ। Saudi Arabia's viewership has spiked by Saudi Arabia's viewership तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारे पास वही जो है इफेक्ट है साउंड का। तो मैं क्या करूँगा, ये वाला जो माउस क्लिक का इस बार लेके आऊँ Ctrl+C Ctrl+V और यहाँ पर जो है मैं इसे लेके आऊँगा ये इस तरफ। claimed that Saudi Arabia's viewership तो मैं साउंड इफेक्ट जो इफेक्ट था वो छोटा रह गया, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। claimed that Saudi Arabia's viewership has spiked by more than that Saudi Arabia's viewership has चल रही है लेकिन जो है spiked by more than 7 times. Even now, तो यहाँ पर जो है मैं इसकी जो है साउंड इफेक्ट यूज़ करूँगी। ये ऊपर से आ रहा नीचे से आ रहा तो मैं यहाँ पर पॉपअप वाली लगा दूँगा ये वाली। तो यहाँ पर मैं पॉपअप वाली लगा देता हूँ इधर। even now, इसकी जो है थोड़ी सी कम कर देता हूँ इस। तो यहाँ पर जो है मैं after CR7 transfer तो ये आ गया यहाँ से नीचे इधर से आया। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये वाली जो है मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। जो ये वाली आ गई यहाँ पे। तो एज यू कैन सी 7 transfer to Al Nasser, Nike तो यहाँ पर जो है मैं इसकी नाइकी की भी लगा देता हूँ Ctrl+C Ctrl+V। तो गाइस एज यू कैन सी हमने यहाँ पे ये लगा दी। Nasser. Nike has become the official sponsor of Al Nasser and many big तो यहाँ पर जो मैं जाता हूँ ये रोनाल्डो की वैसे चल गई है इमेज। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे एनिमेशन से जाए, ये एनिमेशन में जाऊँगा, आउट पे जाऊँगा और यहाँ पर इसके ऐसे and many तो मैं फिर आ गया हूँ यहाँ पे। तो अब क्या करूँगा, मैं जाऊँगा यहाँ पे। Nasser and many big players are तो ये इसकी जो है इमेज आ रही है। तो यहाँ पे तो यही मैं लगा देता हूँ यहाँ पे।
तो जो वैकेंसी हमने ये यहाँ पे लगा दी है। And many big players are now थोड़ी सी मैं इधर लगा देता हूँ। many big players are now following तो कंट्रोल सी, कंट्रोल वी, players are now follow तो ये मैं यहाँ पे इधर लगा देता हूँ। players are now many big players are now follow many big players are now तो इसकी जगह मैं अगर ये वाला लगाना चाहूँ तो ये वाला भी लगा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं ऐसे इधर करके जो है ऐसे लगा देता हूँ। big players are now follow तो फिर जो है मैं कंट्रोल सी से इसे कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे कंट्रोल वी से इसे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर जो है इसकी जो है यहाँ पे इतना कर देता हूँ, यहाँ पे इसको यहाँ पे रख देता हूँ। are now following the path of तो ऐसे जो है मैं अपना साउंड इफेक्ट लगा सकता हूँ। Ronaldo. तो यहाँ पर मैंने लगा दिया। तो गाइस मेरे हो गए पूरे। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।